अपनी लटों को तुम विखरने दो रुखसारों पर तमन्नाए दिल भी अब ठहर सी गई है मैं सवार्ता लटें तुम्हारी गजल इशारे पहले तुमने किये ही नहीं फिर से वही पुरानी बात लिखू तो क्या लिखू फिर वही तुम्हारी याद लिखू तो क्या लिखू उस किताब में वो सवाल भी मिला जो पूछा था तुमने कभी तुमसे बात करने से इतना डरता था मैं कि आते हुए भी नहीं बता पाया ऐसे ना जाने कितने सवाल आज मेरी जिन्दगी की पहली बने हुए है तुम अब नहीं मिलोगी कभी मैं जानता हूँ लेकिन मैं इतना मजबूर हूँ कि मर भी नहीं सकता तुमसे अलग मेरी कोई जिन्दगी नहीं है I miss you every moment of my life तेरी यादों को मैं अपने अलफाजों में दफन रखता हूँ एक हाथ में कलम तो एक हाथ में कफन रखता हूँ हमने हां मांगी ही कब थी तुमसे एक प्यार भरा इनकार भी ना कहा गया खुद पर खुद से जादा यकी आया मुझको एक नजर तेरी मुझे क्या से क्या कर देती है लबे रुकसार पर उसकी ये हसी खूब है लबे रुकसार पर उसकी ये हसी खूब है हम तो ता उम्र इश्क में सह में रहें कोई जुस्तजू कोई आरजू कोई मन्नत नहीं है मेरी तेरे चेहरे के सिवा कहीं जन्नत नहीं है इजहारे इश्क में मेरे तू भी सामिल हो जाए का सिक रोज मेरा इश्क भी कामिल हो जाए वो मेरे अख्तियार से बाहर सा हो गया है वो मेरे अख्तियार से बाहर सा हो गया है दूर होकर मुझसे वो भी सायर सा हो गया है रूमानियत आ ही जाती है मेरी सायरी में रूमानियत आ ही जाती है मेरी सायरी में तुम्हारे हाथों की महक आज भी है मेरी डाइरी में हमको किसी से कोई गिला नहीं फिर क्यों ये रसमें अदा करें क्यों गजल पढ़ें क्यों गजल लिखें क्यों अपनी जवानी तभा करें दीवानों सी बातें करना और दिवाना हो जाना बहुत फर्क होता है हकीकत दौर भसाने में जहां पर चारो और नफरतों का दौर था जहां पर चारो और नफरतों का दौर था वहां हम इश्क की चादर चढ़ा कर आ गए तमाम उम्र अपनी इश्क से नहीं बनी तमाम उम्र अपनी इश्क से नहीं बनी आज मौका मिला सबको इश्क पढ़ा करा गए जीते जी कौन पूछता है सायरों को जीते जी कौन पूछता है सायरों को लोग तो मर के ही गालिब और मीर होते हैं जीते जीत